आज से 11 वर्ष पहले एक व्यक्ति दिल्ली में आया, रहने वाला हरियाणा का है, लेकिन दिल्ली में आया, खांसता खांसता आया, गले में मफलर लपेट कर आया, डबल एक्सेल की शर्ट पहनकर आया। आज वो डबल सिक्योरिटी मांगता है। जब दिल्ली की वीआईपी सिक्योरिटी से मन नहीं भरा तो पंजाब की वीआईपी सिक्योरिटी पाने के लिए भी वहां चले गया। पंजाब के मुख्यमंत्री से पहले उसका नाम आता है। दो राज्यों के 60 पुलिस वालों के साथ चलता है। वो अपने आप को ए से अरविंद और ए से आम कहता है, लेकिन अब अल्फेंसो बन गया है, आम खा गया, गुटलियों का आपसे लेने का।